तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कैसे खुद का नाम पर एक आप लोग जो कलर टोन है वो सेट कर सकते हो आपके मोबाइल पे। तो हम लोग सभी को कलर टोन यूज़ करती हो, तो कोई भी नाम किसी का सॉन्ग का टोन तो सारी से चलाती हो हम लोग, ठीक है। तो हम ऐसे सीखेंगे जो खुद का नाम पर एक रिंग टोन बना सकते हो आप लोग। तो सिंपली आपको एक वेबसाइट देती हूँ, उस वेबसाइट पर विजिट कीजिए। सिंपली आप लोग गूगल पर सर्च कीजिए ADMR। तो सिंपली इसको सर्च करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आपके पास। तो सिंपली थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप लोगों को देख सकते हो यहाँ पर नेम रिंगटोन फ्री डाउनलोड एक ऑप्शन आती है, तो इस पर क्लिक कीजिए आप लोग। तो जैसे इस पर क्लिक करोगे कुछ इस तरह का एक इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, नहीं तो आप लोग बैक करके दूसरा जो ये वाला ऐप है तो उस पर क्लिक कर सकते हो। तो जैसे इस पर क्लिक करोगे तो मेन जो FDMR का वेबसाइट है उस पर आप लोग चलाओगे। तो उसके बाद कस्टम सर्च कीजिए। तो जैसे कस्टम सर्च करोगे उसके बाद आप लोग आपका जो भी नाम है आपका, ठीक है, उस नाम पर आप लोग इस लिख लीजिए। तो उसके बाद आप लोगों को इसका सर्च पर क्लिक कीजिए। तो जैसे सर्च पर क्लिक करोगे आपके नाम पर जितनी आप जो नाम सर्च किए तो उस नाम पर बहुत सारा रिंगटोन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जी फिरोज जी आपको कोई दिल से याद कर रहा है तो प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए। यहाँ पर फिरोज भाई आपके गर्लफ्रेंड का फ़ोन आया है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए। फिरोज आलम प्लीज़ पिकअप योर FD। ऐसे कुछ सारे फ़ोन में आ जाएगा। तो देख लीजिए यहाँ पर आ गया, मैंने क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस सॉन्ग को डाउनलोड कीजिए आप और उसके बाद प्ले कीजिए सॉन्ग। फिरोज जी आपको कोई दिल से याद कर रहा है, प्लीज फोन रिसीव करो। फिरोज जी आपको कोई दिल से याद कर रहा है, प्लीज फोन रिसीव करो। फिरोज जी आपको। तो ऐसे आप अपने नाम पर रिंगटोन बना सकते हो इस वेबसाइट की मदद से, ठीक है। और उसके बाद उसको डाउनलोड करने के बाद आप लोग आपका जो मोबाइल है उस पर आप लोग सेव कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को बहुत अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ नाइस डे।